गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द चैप्टर रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ रिसोर्स? एवरीथिंग अवेलेबल इन आवर एनवायरनमेंट व्हिच कैन बी यूज्ड टू सेटिस्फाई आवर नीड्स प्रोवाइडेड इट इज टेक्नोलॉजिकली एसेसिबल एंड इकोनॉमिकली फेसिबल एंड culturally acceptable can be termed as resource. Okay, resource is the three dimensional process and human is in the center. Human interact with nature through a proper technology and a proper way. Here institution means way. Okay, thus anything can be transformed into the resource. Again listen, human being interact with their environment or nature with a proper technology. Technology may be tool, technology may be idea, technology may be machine, anything which are used for generation of resource is the technology. Technology means how. Okay, technology means how. Now we are going in the classification of resources. Resources are classified into two main category: natural resource and human resource. Natural resources are classified into two subcategories, that is renewable and non-renewable. And now renewable resources are classified into two categories again: continuous or flow resource, example wind and water, and biological resource. Now biological resource further classified into two categories: natural vegetation and wildlife. Okay, and non-renewable resources are classified into two categories: one recyclable resource, another non-recyclable resource. Recyclable resources are the metal. Non-recyclable resources are fossil fuel. Coal, petroleum, natural gas are kept under the fossil fuel. And fossil fuels are mainly restricted in the, or only restricted in the sedimentary rock. Fossil fuels are non-renewable in nature because it takes millions of years or thousands of years to be renewed. And this is non-renewable. And fossil fuels are mainly restricted into the sedimentary rocks. Okay. Now major category another was the human resource. Human resource is further classified into two categories: structures and institution. Quantity and quality of human structure and institution, this is the organization, and quality and quantity of population. Okay, thank you. Now come to study classification of resources one by one. Types of resources on the basis of origin. Biotic resources on the basis of origin classified resources are classified into biotic and abiotic. Biotic resources, these resources are obtained from biosphere and have life, such as human being, flora, fauna. Flora means vegetation and fauna means animals, fisheries, livestock, etc. Abiotic resources, all those things which are not composed of, all those things which are composed of non-living things are called abiotic resources, or all those things which have no life are called abiotic
रिसोर्सेस और द नॉन लिविंग एलिमेंट इन द इन्वायरमेंट और नेचर इज नॉन एज अबायोटिक रिसोर्सेस. अबायोटिक रिसोर्सेस आर लैंड वाटर एंड एयर, दैट मीन्स एटमोसफेयर लिथोस्फेयर एंड हाइड्रोस्फेयर. दे डोंट हैव लाइफ बट दे आर द लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम ऑन द अर्थ. ओके, हेयर एग्जाम्पल्स आर रॉक्स एंड मिनरल्स. ओके, ऑन द बेसिस ऑफ एडजस्टेबिलिटी. एडजस्टेबिलिटी मीन्स ख़त्म होने के आधार पर, मतलब इसका एंडिंग के आधार पर. तो एंड रिन्यूएबल रिसोर्सेज दीज आर इनएडजस्टेबल. दीज आर इनएडजस्टेबल. रिन्यूएबल रिसोर्सेज आर इनएडजस्टेबल. नाउ स्टडी द रिसोर्सेज विच कैन बी रिन्यूड और reproduce by the physical, chemical and mechanical process are known as renewable or replenishable resources. For example, solar and wind energy, water, forest and wildlife etc. The renewable resources may further be divided into continuous or flow resources. Okay? That is mentioned in figure number 1.2. Now come in the figure number 1.2. Where is figure number 1.2? This is the figure number 1.2. Here it is mentioned. Figure number 1.2. Here it is mentioned. Okay. Non-renewable resources, these occurs over a very long geographical time. Minerals and fossil fuels are example of such resources. These resources take millions of years in their formation, or these resources take millions of years to be renewed. Some of the resources like metals are recyclable. Are recyclable, and some like fossil fuel cannot be recycled and get exhaust with their use. The resources which gets exhaust with their use is known as adjustable, and the resources which can be renewed is known as inexhaustible or renewable. Okay. Now classification of resources on the basis of ownership. Classification of resources on the basis of ownership. Earlier we have learned in the class 8 or also in class 10 it is mentioned the chapter manufacturing. In manufacturing, manufacturing industries are classified into 4 categories: private, public, joint and cooperative. Student used to mistake here. They write about the resources also on the basis of ownership in that way. No, this way is another. It is individual resource, it is community resource, then it is national resource, and after that international resource. Now study one by one. Individual resources, these are also owned privately. In individual resource, or we can write it personal resource also, they are also owned privately or by individual. May farmer own land which is allowed to them by government against the payment of revenue. So farmer ke pass, many farmer own land which are allotted or which is allotted to them by government against the payment of revenue. So government revenue payment ke baad unka registration ho jata hai. Registration ka bhi charge lagta hai. Iske baad year by year uska taxation revenue dena padta hai. In villages there are people with the land ownership, but there are many
हु आर लैंडलेस, अर्बन पीपल ऑन प्लॉट्स, अर्बन पीपल का प्लॉट होता है हाउसेस और अदर प्रॉपर्टी, प्लांटेशन, पास्चर, लैंड, पॉन्ड, वाटर, वेल एटसेट्रा आर सम एग्जाम्पल ऑफ रिसोर्सेस ओनरशिप बाई इंडिविजुअल। मेक अ लिस्ट ऑफ रिसोर्स ओन्ड बाई योर हाउस होल्ड, आपके घर में कौन कौन सा रिसोर्स है जो इंडिविजुअल है उसका लिस्ट बनाइए। यहाँ पर एक आया है पॉन्ड और वेल, ये इंडिविजुअल रिसोर्स भी हो सकता है, किसी का पर्सनल तालाब भी हो सकता है और कम्युनिटी रिसोर्स भी हो सकता है। ओके, पॉन्ड और वेल। ओके, नाउ कम इन द कम्युनिटी रिसोर्सेस। कम्युनिटी ऑन रिसोर्सेस, देर आर रिसोर्सेस विच आर एसेसिबल टू ऑल मेंबर ऑफ द कम्युनिटी। विलेज कॉमन्स लाइक ग्रेजिंग ग्राउंड और ग्रेजिंग फील्ड, बरियल ग्राउंड दैट मीन्स ग्रेव यार्ड, देन विलेज पॉन्ड, हेयर पॉन्ड इज ऑल्सो विलेज पॉन्ड, इंडिविजुअल में भी पॉन्ड देखे थे यहाँ भी है एटसेट्रा, पब्लिक पार्क, पिकनिक स्पॉट, प्ले ग्राउंड, अर्बन एरियाज, आर द फैक्टो एसेसिबल टू ऑल द पीपल लिविंग लिविंग देयर, आर द फैक्टो एसेसिबल, फैक्टो एसेसिबल आर द फैक्टो एसेसिबल मीन्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, हेयर द फैक्टो एसेसिबल मीन्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन, दैट मीन्स ऑल द पीपल हु लिव इन दैट कम्युनिटी और दैट विलेज हैव इक्वल राइट ओवर द रिसोर्सेस दैट आर केप्ट अंडर और कम अंडर द कम्युनिटी रिसोर्सेस। ओके, नाउ नेक्स्ट इज द नेशनल रिसोर्सेस। टेक्निकली ऑल द रिसोर्सेस बिलोंग टू द नेशन, कंट्री हैज लीगल पावर टू एक्वायर इवन प्राइवेट प्रॉपर्टी फॉर पब्लिक गुड। तो कंट्री को पावर है, किस लीगल पावर है, लीगल अथॉरिटी है कंट्री को टू एक्वायर, वो एक्वायर कर सकता है, अधिग्रहण कर सकता है, ग्रहण कर सकता है, एक्वायर कर सकता है इवन प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी फॉर पब्लिक गुड और पब्लिक वेलफेयर, मतलब जनता के भलाई के लिए, जनता के काम के लिए इवन प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी एक्वायर कर सकता, दैट मीन्स एनीथिंग इन द टेरिटरी ऑफ एनी नेशन और कंट्री इज कम अंडर द नेशनल रिसोर्स। ओके, यू माइट हैव सीन रोड, कैनल, रेलवेज बींग कंस्ट्रक्टेड ऑन फील्ड ऑन्ड बाई सम इंडिविजुअल, अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटीज गेट इम्पावर्ड बाई द गवर्नमेंट टू एक्वायर लैंड, दैट इज लैंड रिक्विजिशन और एक्विजिशन, ऑल द मिनरल वाटर रिसोर्सेस, फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ एंड विद इन द पोलिटिकल बाउंड्रीज, वाइल्ड लाइफ, लैंड विद इन द पोलिटिकल बाउंड्रीज एंड ऑसनिक एरिया अप टू 12 नॉटिकल माइल, 12 नॉटिकल माइल दैट मीन्स 22 किलोमीटर तक का जो एरिया है ऑसनिक एरिया फ्रॉम द कोस्ट, टर्म एज टेरेस्ट्रियल वाटर, टर्म्ड एज टेरेस्ट्रियल वाटर, टर्म्ड एज टेरिटोरियल वाटर, टेरिटोरियल मतलब किसी भी देश का सीमा के अंदर होना, टेरिटोरियल वाटर एंड रिसोर्सेस दे आर इन बिलोंग टू अ नेशन, दैट मीन्स 12 नॉटिकल माइल तक सी और उसके बाद जो भी रिसोर्सेस है कंट्री में वो कंट्री ओन्ड है, इवन जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसको भी एक्वायर करने का अधिकार है अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटीज को या फिर जिला परिषद को या विलेज पंचायत को पब्लिक वेलफेयर के लिए, जैसे
विलेज पंचायत क्या करेगा, वो लैंड एक्वायर करके वहाँ गार्डनिंग कर सकता है, कैनल बना सकता है, नहर बना सकता है, पब्लिक पब्लिक में वेलफेयर ट्यूबवेल बना सकता है, ओके तो बहुत सारे काम कर सकता है, ओके ना, इंटरनेशनल रिसोर्स, देयर आर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन विच रेगुलेट सम रिसोर्सेस, द ओशनिक रिसोर्सेस बियॉन्ड 200 नॉटिकल माइल ऑफ द एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ बिलोंग टू ओपन ओशन एंड नो इंडिविजुअल और नो कंट्री कैन यूटिलाइज दीज विदाउट द कंसर्न ऑफ इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, जैसे क्या बोलते, UN हो गया, यूनाइटेड नेशन, उसका अधिकार में बहुत सारे क्षेत्र हैं, तो उसका बिना कंसर्न का, उसका बिना परमिशन का EEZ में स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो ओशनिक रीजन में बियॉन्ड मतलब बाद होता है 200 नॉटिकल माइल के बाद, ओके 200 नॉटिकल माइल के बाद, 200 नॉटिकल माइल के बाद होगा उसको वो रिसोर्स इंटरनेशनल रिसोर्स। इसी तरह अंटार्कटिका भी इंटरनेशनल रिसोर्स है, स्पेस भी है इंटरनेशनल रिसोर्स, स्पेस में स्काई में जो स्पेस है वो भी इंटरनेशनल रिसोर्स है, ओके। डू यू नो डैट इंडिया हैज़ गॉट देयर राइट मेन मैगनीज नूडल फ्रॉम द बेड ऑफ द इंडिया इंडियन ओशन फ्रॉम डेट एरिया विच लाइज बियॉन्ड द EEZ एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, आइडेंटिफाई सम अदर रिसोर्सेज विच आर इंटरनेशनल इन नेचर। तो आप लोग भी बहुत सारे रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई कीजिए जो इंटरनेशनल है नेचर में, ओके। नाउ ऑन द बेसिस ऑफ स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के स्टेटस के आधार पर रिसोर्सेज को कितने भाग में बांटा गया है, तो फर्स्ट इज पोटेंशियल एंड सेकेंड इज डेवलप्ड एंड थर्ड इज स्टॉक। तो पहले हम लोग देखते हैं स्टॉक क्या है। मटेरियल इन एनवायरनमेंट, दैट मीन मटेरियल अवेलेबल इन एनवायरनमेंट, मटेरियल अवेलेबल इन एनवायरनमेंट मीन्स नो, मटेरियल अवेलेबल इन एनवायरनमेंट दैट मीन्स नो, ओके नो के एन ओ डब्ल्यू विच हैव द पोटेंशियल टू सेटिस्फाइड आवर नीड्स। तो मटेरियल जो इन्वायरमेंट में है जिसमें क्षमता है पोटेंशियल है टू सेटिस्फाइड आवर नीड्स, ओके बट ह्यूमन बींग डू नॉट हैव अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, ह्यूमन बींग डू नॉट हैव अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, ओके ह्यूमन बींग डू नॉट हैव अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, नो ओके है स्टॉक में, हाउ नहीं है, हाउ मीन्स अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी को हाउ हम बोल रहे थे पहले भी, ओके आर यूज, तो जब पता ही नहीं है कैसे यूज करना तो यूज कैसे होगा, ये नहीं है, दिस इज स्टॉक STOCK स्टॉक। नो पता है मतलब ये थिंग है इसका हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं, ह्यूमन नीड को सेटिस्फाइड कर सकता है, बट हाउ टू यूज पता ही नहीं है, हाउ टू यूज पता ही नहीं है, कैसे यूज करना है पता नहीं है, ये पता है जैसे कि हम लोग को पता है कि वाटर में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, बट उतना बड़ा पैमाना पर टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग अलग करके यूज कर सकते हैं। हम लोग को ये भी पता है कि हाइड्रोजन इज द सोर्स ऑफ वेरी पावरफुल एंड वेरी ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी, बट वी कांट हैव अप्रोप्रिएट और प्रॉपर टेक्नोलॉजी टू यूटिलाइज द हाइड्रोजन फ्रॉम वाटर, ओके तो इसीलिए वो स्टॉक में आ जाएगा, ओके हाइड्रोजन प्रेजेंट इन वाटर इज कंसिडर्ड इन स्टॉक। तो फिर से देखते हैं स्टॉक को, मटेरियल इन द एनवायरनमेंट विच हैव द पोटेंशियल टू सेटिस्फाई ह्यूमन नीड बट ह्यूमन बींग डू नॉट हैव अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी टू एसेस दीज आर, ह्यूमन बींग के पास ऐसा टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो उन रिसोर्सेस का यूज कर सके, दीज आर
दीज आर इंक्लूडेड एमंग द स्टॉक, इसको स्टॉक में हम लोग इंक्लूड करेंगे, दीज आर इंक्लूडेड एमंग द स्टॉक. फॉर एग्जाम्पल, वाटर इज ए कंपाउंड ऑफ टू गैसेस, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. हाइड्रोजन कैन बी यूज अ रिच सोर्स ऑफ एनर्जी, बट वी डो नॉट हैव एडवांस टेक्नोलॉजी और अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, नो हाउ, दोनों आया, टू यूज इट फॉर दिस पर्पस. हैंस इट इज, इट कैन बी कंसिडर्ड एज स्टॉक, इसलिए इसको हम लोग स्टॉक कहेंगे, इसलिए हम लोग स्टॉक कहेंगे. नो टू हाउ, कैसे यूज करना है जानते तो है, बट उसका यूज नहीं पता है, यूज नहीं पता है, नो हाउ. ओके, तो फिर से स्टॉक का देख लीजिए, STOCK, एबिलिटी है. ओके, एंड नो हाउ नहीं है, तो यूज भी नहीं होगा. ये नया कॉन्सेप्ट दिया आपको, सिर्फ ये है. ओके, जब नो हाउ ये नहीं है, कैसे करना है ये नहीं पता है. ओके, अब देखते हैं रिजर्व. रिजर्व में एबिलिटी है, इसमें नो हाउ भी है, इसमें यूज अभी नहीं कर रहे हैं, ये फ्यूचर के लिए रख दिया गया है, तो ये रिजर्व हो गया. ओके, इसमें यूज अभी नहीं कर रहे, फ्यूचर के लिए छोड़ दिया गया, ये रिजर्व हो गया. अब एक आध टर्मोलॉजी आगे आता है जो इसका एडवांस होकर बनता है, वो रिसोर्स है, जो यहाँ नहीं मेंशन है. तो स्टॉक, रिजर्व एंड रिसोर्स, रिसोर्स इसमें एबिलिटी यस है, नो हाउ ये भी यस है, और जब किसी भी चीज़ को यूज कर लिए तो ऑटोमेटिकली इट विल बी रिसोर्स. ओके, तो अब हम लोग स्टॉक देख लिए थे, अवेलेबल है थिंग एनवायरनमेंट में, नेचर में, उसमें पोटेंशियल हम लोग का नीड को सेटिस्फाई करने का, बट हम लोग को तरीका नहीं पता है कैसे यूज करना है, या फिर उतना भास्ट एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं हम लोग के पास, तो वो क्या है, स्टॉक है. अब देखते हैं रिजर्व क्या है. रिजर्व आर द सबसेट ऑफ स्टॉक, ये सबसेट है स्टॉक का, मतलब उसके बाद वाला थोड़ा इवोल्यूशन हो गया. पहले हम लोग को यूज नहीं पता था कैसे हम लोग यूज करेंगे, मतलब टेक्नोलॉजी नहीं था अप्रोप्रिएट. बट जब रिजर्व कब होगा, जब स्टॉक बहुत सारा डेवलपमेंट के बाद, बहुत सारे रिसर्चेस के बाद, हम लोग को किसी भी थिंग को यूटिलाइज करने का के लिए टेक्नोलॉजी मिल जाए, और टेक्नोलॉजिकली इजीली अवेलेबल हो, तो वो रिजर्व में आएगा. और जब उसका यूज करना स्टार्ट कर देंगे, रिजर्व में सिर्फ वो रिजर्व है रखा हुआ, अभी यूज नहीं हो रहा, जब जब उसका यूज करना स्टार्ट कर देंगे तो वो रिसोर्स बन जाएगा. फिर से देखते हैं, रिजर्व आर सबसेट ऑफ स्टॉक विच कैन बी पुट इन टू यूज विद द हेल्प ऑफ एग्जिस्टिंग टेक्निकल नो हाउ. तो एग्जिस्टिंग टेक्निकल, जो अब उपलब्ध जो टेक्नोलॉजी है, उससे हम लोग उसका यूज कर सकते हैं. स्टॉक में ऐसा नहीं था, देखिए, डू नॉट हैव एडवांस टेक्नोलॉजी, नो हाउ यहाँ था ही नहीं, बट यहाँ, यहाँ पर देखिए, रिजर्व आर सबसेट ऑफ स्टॉक विच कैन बी पुट इन टू द यूज विथ द हेल्प ऑफ एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी नो हाउ, बट देयर यूज हैज नॉट बीन स्टार्टेड, इनका यूज स्टार्ट ही नहीं हुआ है, अभी तक यूज नहीं किया है, यूज स्टार्ट ही नहीं हुआ, इसलिए रिजर्व है. यूज स्टार्ट हो जाता है, रिसोर्स बन जाएगा. दिस कैन बी यूज फॉर मीटिंग द फ्यूचर रिक्वायरमेंट. रिवर वाटर कैन बी यूज फॉर जनरेशन हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर. ओके, पुट प्रेजेंटली हम लोग के पास टेक्नोलॉजी, हम लोग रिवर पावर से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं, बहुत सारी जगह बन भी रहा है, बट उतना बड़ा पैमाना पर नहीं बन रहा जितना बड़ा पैमाना बनना चाहिए. हम लोग फ्यूचर में इससे बनाएंगे और इलेक्ट्रिसिटी और यूज करेंगे. ओके, बट प्रेजेंटली इट इज बीइंग यूटिलाइज ओनली टू अ लिमिट एक्सटेंट. ओके, देखिए, बट प्रेजेंटली इट इज बीइंग यूटिलाइज ओनली अ लिमिटेड एक्सटेंट. Thus, the water in the dam, forest, etc. is
रिजर्व विच कैन बी यूज इन द फ्यूचर. ओके नाउ कम स्टॉक देख लिए, रिजर्व देख लिए, रिसोर्स तो चैप्टर ही है इसलिए रिसोर्स उसके आगे के वैल्यू से नहीं देखेंगे. अब हम लोग रिटर्न आते हैं पोटेंशियल रिसोर्स और डेवलप रिसोर्स में. ये दोनों में डिफरेंस भी आएगा और आप पहले पढ़े भी हैं तो थोड़ा थोड़ा इस स्टॉक और पोटेंशियल रिसोर्स में कन्फ्यूज मत करिएगा. थोड़ा थोड़ा मिलता जुलता है दोनों. ओके रिसोर्सेज विच आर फाउंड इन अ रीजन, रिसोर्सेज विच आर फाउंड इन अ रीजन बट डू नॉट हैव बीन यूटिलाइज फॉर बट डू नॉट हैव बीन यूटिलाइज अभी तक इसका यूटिलाइज नहीं किया गया. फॉर एग्जाम्पल वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया पार्टिकुलरली राजस्थान एंड गुजरात हैव इनॉर्मस पोटेंशियल, पोटेंशियल में संभावना यहाँ फॉर द डेवलपमेंट ऑफ विंड एंड सोलर एनर्जी बट सो फार दीज हैव बीन नॉट बी डेवलप प्रॉपरली. इसका जो डेवलपमेंट है वो प्रॉपरली नहीं हुआ है. ओके ये पोटेंशियल है, पोटेंशियल में संभावना होना पोटेंशियलिटी है. गुजरात एंड राजस्थान का वेस्टर्न पार्ट में यहाँ विंड एनर्जी सोलर एनर्जी का भरमार है बट उतना पैमाने पर उतना लार्ज स्केल पर हम लोग यूज नहीं कर पा रहे. ओके ओके ठीक है. नाउ डेवलप रिसोर्सेज विच आर सर्वेड, विच आर सर्वेड और एट में पढ़े थे रिसोर्सेज विच आर थ्रोली सर्वेड. ओके पोटेंशियल रिसोर्स में था रिसोर्सेज विच आर अवेलेबल इन अ रीजन बट नीड डिटेल सर्वे. ये हम लोग एट में पढ़े थे. यहाँ थोड़े दूसरे तरह से लिखा हुआ, एट वाला भी आप लिख सकते हैं. यहाँ देखिए डेवलप रिसोर्सेज में रिसोर्सेज विच आर सर्वेड एंड देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी हैव बिन डिटरमाइंड फॉर यूटिलाइजेशन. इनका जो क्वालिटी है और क्वान्टिटी है वो डिटरमाइंड है यूटिलाइजेशन के लिए. ओके मान लिया जाए कि हिमालयन रीजन से ऑयल का एक्सकवेशन हुआ तो ऑयल किस क्वालिटी का होगा और किस क्वांटिटी का, कितना क्वांटिटी में मिलेगा. मान लीजिए 10,000 करोड़ लीटर ऑयल हम लोग ऑप्टेन किए हैं, मैंने क्रीड ऑयल कच्चा तेल, और उसको जब रिफाइन करेंगे हम लोग तो उससे हम लोग को 8,000 लीटर फ्रेश ऑयल सब मिलाकर मतलब कैरोसिन डीजल पेट्रोलियम और फ्रेश पेट्रोलियम जो एरोप्लेन में यूज होता है और फ्रेश कैरोसिन जो क्रायोजेनिक इंजन में यूज होता है, इस तरह सब मिलाकर मतलब 10,000 गैलन अगर हम लोग ऑप्टेन किए तो उससे 8,000 गैलन हम लोग को प्राप्त हो जाएगा. तो मतलब क्वांटिटी कितना 10,000 में 8,000 8,000 out of 10,000 क्वांटिटी भी अच्छा, जब ये क्वांटिटी अच्छा जब हुआ तो उसका क्वालिटी भी अलग अलग क्वालिटी बताया ना, जैसे फाइन पेट्रोलियम जो हवाई जहाज़ में, देन पेट्रोलियम, देन डीजल, देन फाइन कैरोसिन क्रायोजेनिक इंजन में यूज होता है फाइन कैरोसिन का, देन कैरोसिन. ओके तो इस तरह से बढ़ते जाते हैं. बट पोटेंशियल रिसोर्सेज में क्या है, रिसोर्सेज विच आर अवेलेबल इन अ रीजन बट देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी हैज नॉट बीन डिटरमाइंड टिल नाउ. उनका क्वालिटी एंड क्वान्टिटी डिटरमाइन नहीं. अभी हिमालय में एक्सकेवेशन करने गए, 10,000 करोड़ रुपये लगा दिए, 10,000 गैलन पेट्रोलियम निकला भी और उसको जब रिफाइन करने गए तो उससे 1,000 लीटर अच्छा पेट्रोलियम निकला तो 9,000 लीटर बर्बाद हो गया. वो तो सिर्फ गंदगी था, पानी था, इवेपोरेट हो गया, जो भी था. तो यहाँ क्वालिटी क्वान्टिटी इस्टीमेट नहीं था तो घाटा हो गया, इसलिए डिटेल सर्वे चाहिए. फिर तो सुनिएगा पोटेंशियल रिसोर्स का जो एट में था, रिसोर्सेज विच आर अवेलेबल इन अ रीजन देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी हैज नॉट बीन एस्टिमेटेड टिल नाउ बिकॉज इट नीड डिटेल सर्वेइंग. ओके अब डेवलप रिसोर्स में क्या है, एट का बुक में रिसोर्सेज विच आर अवेलेबल इन अ रीजन और विच आर सर्वेड देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी हैव बीन डिटरमाइंड फॉर यूटिलाइजेशन. ये एट का बुक में भी था, 10 का भी है. रिसोर्सेज विच आर सर्वेड देयर क्वालिटी एंड क्वान्टिटी हैव बिन डिटरमाइंड फॉर यूटिलाइजेशन. दीज दी डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज डिपेंड ऑन टेक्नोलॉजी एंड लेवल ऑफ देयर फैसिबिलिटी. तो रिसोर्स का डेवलपमेंट किस पर डिपेंड करेगा, टेक्नोलॉजी पर और उसका फैसिबिलिटी पर, मतलब पहुँच पर, क्या अवेबिलिटी है टेक्नोलॉजी का या फिर लोग
एफोर्डेबिलिटी है कि नहीं, लोग एफोर्ड कर पा रहे हैं कि नहीं, कंट्री एफोर्ड कर पा रहे हैं कि नहीं, रिसोर्स इस पर डिपेंड करेगा। ओके फिर से हम दोनों को पढ़ते हैं, पोटेंशियल रिसोर्स और डेवलप रिसोर्स को। पोटेंशियल रिसोर्सेज विच आर फाउंड इन ए रीजन बट हैव नॉट बीन यूटिलाइज, फॉर एग्जाम्पल द वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया पार्टिकुलरली राजस्थान एंड गुजरात हैव इनॉर्मस पोटेंशियल फॉर द डेवलपमेंट ऑफ विंड एंड सोलर एनर्जी बट सो फार दीज हैव बीन डेवलप प्रॉपरली। अब इसको प्रॉपरली डेवलप करना होगा तब ये डेवलप रिसोर्स बनेगा, नहीं तो पोटेंशियल में रहेगा। इसमें डिटेल सर्वे चाहिए, क्यों डिटेल सर्वे चाहिए? फॉर द एस्टिमेशन ऑफ, एस्टिमेट करने के लिए, आकलन करने के लिए, किसका आकलन करना है, किस कितना क्वांटिटी में मिलेगा, किस क्वालिटी में मिलेगा। बट डेवलप रिसोर्स के साथ ऐसा नहीं है, उसमें ऑलरेडी डिटरमाइंड है। देखिए रिसोर्सेज विच आर सर्वेड, जिसका सर्वे हो गया है, देयर क्वालिटी एंड क्वांटिटी, उनका क्वालिटी भी डिटरमाइंड है, किस क्वांटिटी में होगा वो भी डिटरमाइंड हैव बीन डिटरमाइंड फॉर यूटिलाइजेशन, एवरी थिंग इज डिटरमाइंड, डेट्स वाई इट इज अंडर द डेवलप्ड रिसोर्स। ओके द डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज डिपेंड ऑन टेक्नोलॉजी एंड लेवल ऑफ देयर फैसिबिलिटी। डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्स डिपेंड्स अपॉन द डेवलपमेंट ऑफ एनी रिसोर्स डिपेंड अपॉन द टेक्नोलॉजी और अवेलेबल टेक्नोलॉजी। ओके एंड द लेवल ऑफ देयर फैसिबिलिटी, और वो जो टेक्नोलॉजी है उसका वो फैसिबल है कि नहीं, मतलब एफोर्डेबल है कि नहीं, एसेसिबल है कि नहीं, इस पर डिपेंड करेगा। ओके फिर से स्टॉक को एक बार पढ़ रहे हैं। मटेरियल इन एनवायरमेंट विच हैव पोटेंशियल टू सेटिस्फाइड ह्यूमन नीड बट ह्यूमन बींग डू नॉट हैव अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी टू एसेस दीज आर इंक्लूडेड अमॉन्ग द स्टॉक। फॉर एग्जाम्पल वाटर इज ए कॉम्पोनेंट ऑफ टू गैसेस हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। हाइड्रोजन कैन बी यूज एज अ रिसोर्स ऑफ एनर्जी बट वी डू नॉट हैव एडवांस टेक्निकल नो हाउ टू यूज इट फॉर द पर्पज। बस हम लोग पास एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम लोग इसको यूटिलाइज कर सकें, हैंस इट कैन बी कंसिडर जी स्टॉक। अब रिजर्व क्या है? रिजर्व्स आर सबसेट ऑफ रिसोर्स, ये इवोल्यूशन है रिसोर्स का, सॉरी स्टॉक का। तो रिजर्व्स आर द सबसेट ऑफ स्टॉक विच कैन बी पुट इन टू द यूज, विच कैन बी पुट इन टू द यूज विद द हेल्प ऑफ एग्जिस्टिंग टेक्निकल नो हाउ। इसका इसमें टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, कैसे यूज करना है ये बताया गया है। बट देयर यूज हैज़ नॉट बिन स्टार्टेड, इनका जो यूज है अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, इसलिए रिजर्व है। यूज स्टार्ट नहीं, रिजर्व है, रिजर्व रखा हुआ है, कभी भी यूज कर सकते हैं। दिस कैन बी यूज फॉर फ्यूचर, फॉर मीटिंग द फ्यूचर रिक्वायरमेंट, मतलब फ्यूचर जनरेशन का रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। रिवर वाटर कैन बी यूज फॉर जनरेटिंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर बट प्रजेंटली इट इज बींग यूटिलाइज ओनली टू अ लिमिटेड एक्सटेंट। रिवर जो वाटर है उसमें इनॉर्मस प्रोबेबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोड्यूस करने का, टेक्नोलॉजी भी अवेलेबल है बट हम लोग उसको लिमिटेड एक्सटेंट में ही यूज कर पा रहे हैं। ओके दस वाटर इन डैम्स, दस वाटर इन डैम्स एंड फॉरेस्ट एटसेट्रा इज रिजर्व विच कैन बी यूज इन फ्यूचर। ओके नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेस, डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेस अभी पढ़ लेते हैं। डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेस नेक्स्ट क्लास में क्या, डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेस, रिसोर्स आर वाइटल फॉर ह्यूमन सर्वाइवल एज वेल एज फॉर मेंटेनिंग द क्वालिटी ऑफ लाइफ। ह्यूमन सर्वाइवल के रिसोर्स जरूरी है और लाइफ का क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए भी रिसोर्स जरूरी है। इट वाज बिलीव्ड दैट रिसोर्सेस आर द फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर, ऐसा विश्वास किया जाता था कि रिसोर्सेस आर फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर, नेचर का फ्री गिफ्ट था इसलिए नेचर तो दे रहा है, जितना इसका यूज करना है कीजिए, नेचर तो देते रहेगा। बट ये हम लोग का मीत था, हम लोग का भ्रम था, ऐसा हुआ नहीं। अब भ्रम टूट गया, अब रिसोर्स क्राइसिस हो गया,
इकोलॉजिकल रिसोर्स क्राइसिस हो गया, इंटरनेशनल रिसोर्स क्राइसिस हो गया, ओके भ्रम टूट गया। इसी तरह है, पापा तो बहुत कमाते हैं, बच्चा लोग उड़ाओ जितना उड़ाना है खर्च करो, जब पापा रिटायर हो जाते हैं कमाई कम हो जाता है या बच्चा को नौकरी नहीं लगता है तो फिर क्या होता है, फिर पता चलता है। इसी तरह कोई भी रिसोर्स है उसका हम लोग को लिमिटेड ही यूज करना चाहिए, जितना नीड है, जितना नीड है, वी वी हैव टू मिनिमाइज द यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस, ओके। इट वॉज बिलीव दैट रिसोर्सेस आर द फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर, एज अ रिजल्ट ह्यूमन बींग यूज देम इनडिस्क्रिमिनेटली, जैसे तैसे बिना सोचे इसका यूज किया, एंड दिस हैज लीड टू अ फॉलोइंग मेजर प्रॉब्लम। अब इसका बहुत सारा प्रॉब्लम आ गया, डिप्लेशन ऑफ रिसोर्सेज टू सेटिस्फाइड द ग्रीड ऑफ ह्यू इंडिविजुअल, डिप्लेशन किया गया रिसोर्सेज का, इसका दोहन किया गया, शोषण किया गया, एक्सप्लोटेशन किया गया रिसोर्सेज का, कुछ लोगों का या कुछ कंट्री का ग्रीड, लालच को पूरा करने के लिए, ओके। अब देखिए, एकोमुलेशन ऑफ रिसोर्सेज इन फ्यू हैंड, कुछ ही हाथों में रिसोर्स चला गया, कुछ ही कंट्री इसका मालिक बन बैठा, ओके, विच इन टर्म डिवाइडेड द सोसाइटी इंटू टू सिगमेंट, अभी सोसाइटी को दो धड़ में बांट दिया, दो सिगमेंट में बांट दिया, पुअर एंड रिच, दैट इज हैव एंड हैव नॉट, रिच एंड पुअर, रिच मीन्स हैव, जिसके पास सब कुछ है वो अमीर है, अमीर और अमीर बनते जाता है, गरीब और गरीब गरीब बनते जाता है, ओके। टू सिगमेंट दैट इज हैव एंड हैव नॉट, रिच एंड पुअर, ओके। नाउ थर्ड, इनडिस्क्रिमिनेट एक्सप्लोटेशन ऑफ रिसोर्सेज हैज लीड टू ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस सच एज ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन लेयर डिप्लेशन, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन एंड लैंड डिग्रेडेशन, ओके। अब तो ये सब प्रॉब्लम्स हुआ, अब आगे क्या करना है देखते हैं, अब सोच रहे हैं कि रिसोर्स को कैसे बचाया जाए, देखते कैसे बचाया जाए। एंड इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, इक्विटेबल मीन्स बराबर बराबर, बैलेंस यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज हैज बिकम इसेंशियल फॉर अ सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ, सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ, सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ मीन्स विकासशील क्वालिटी ऑफ लाइफ, डेवलप्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ, जिसमें हम लोग को अपना नीड को भी सेटिस्फाई करना है, ये नहीं कि वहाँ पर हम अपना नीड को रोक दें और सारा का सारा बचा लें फ्यूचर जनरेशन के लिए। जैसे दो रोटी खाते हैं तो दो ही खाना है, पहले दो खाते थे चार लेते दो फेंकते थे, वैसा नहीं है, दो ही खाना, ये नहीं कि दो का जगह एक खाएंगे और फ्यूचर के, वो सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं हुआ। सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ, जितना नीड है रिसोर्स का उतना यूज करना है और अपना डेवलपमेंट करना है, अब बाकी जो एक्सप्लोइटेशन कर रहे थे, बाकी जो बर्बादी कर रहे थे उसको मिनिमाइज करना है, ताकि फ्यूचर का नीड को भी पूरा हो सके। तो फिर से इसको पढ़ते हैं ये पैरा को, एन इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज हैज बिकम इसेंशियल फॉर अ सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड ग्लोबल पीस, और विश्व शांति के लिए भी जरूरी है। इफ द प्रेजेंट ट्रेंड ऑफ रिसोर्स डिप्लेशन बाय द फ्यू इंडिविजुअल एंड कंट्रीज कंटिन्यूज, अगर जो ये डिप्लेशन है रिसोर्सेज का, जो दोहन है, शोषण है, ये अगर चलता रहा फ्यू इंडिविजुअल के द्वारा या फिर फ्यू कंट्रीज के द्वारा, कुछ लोगों के द्वारा या कुछ देशों के द्वारा, तो द फ्यूचर ऑफ आवर प्लेनेट इज इन डेंजर, हम लोग का जो प्लेनेट का भविष्य है वो खतरा में, द फ्यूचर ऑफ आवर प्लेनेट इज इन डेंजर, देयर फॉर, तब क्या करना है, देयर फॉर रिसोर्स प्लानिंग इज इसेंशियल फॉर सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ लाइफ, ओके, सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस फॉर ऑल फॉर्म्स ऑफ लाइफ। सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस इज ए कॉम्पोनेंट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस मीन्स विकासशील अस्तित्व, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ही कॉन्सेप्ट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो डेफिनेशन है वो रियो डी जेनेरियो समिट से है, जो ब्राज़ील में है, ये समिट 1992 में हुआ। तो देखते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट का डेफिनेशन, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का डेफिनेशन में है सस्टेनेबल डेवलपमेंट और सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, मींस सस्टेनेबल डेवलपमेंट और सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट मींस डेवलपमेंट शुड बी टेक प्लेस विदाउट डैमेजिंग द एनवायरनमेंट, विदाउट डैमेजिंग और हार्मिंग द एनवायरनमेंट, एंड डेवलपमेंट इन द प्रेजेंट शुड नॉट कंप्रोमाइज विद द
नीड ऑफ फ्यूचर जनरेशन। अब डेवलपमेंट का फ्यूचर प्रेजेंट का डेवलपमेंट तो करना ही है, बट ये नहीं कि हम लोग को फ्यूचर का डेवलपमेंट या फ्यूचर का नीड का कीमत चुकाना पड़े, फ्यूचर का नीड को भी ध्यान रखना। ओके, अब रियो डी जनेरियो समिट देखते हैं। द रियो डी जनेरियो आर्ट समिट 1992 इन जून 1992 मोर देन 100 हेड्स मीन्स 100 लोग आए, 100 प्रतिनिधि आए कंट्री का, ऑफ स्टेट्स, स्टेट्स मीन्स हेयर कंट्रीज, मीट इन रियो डी जनेरियो इन ब्राजील फॉर द फर्स्ट इंटरनेशनल आर्ट समिट। ये फर्स्ट फर्स्ट इंटरनेशनल आर्ट समिट था। द समिट वाज कन्वेड फॉर एड्रेसिंग अर्जेंट प्रॉब्लम ऑफ इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एंड सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट एट द ग्लोबल लेवल। ग्लोबल लेवल पर इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम और सोशियो इकोनॉमिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए इसमें कुछ निर्णय लिया गया। ओके, द असेंबल लीडर साइन द डिक्लेरेशन ऑन ग्लोबल क्लाइमेटिक चेंज एंड बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। द रियो कन्वेंशन इंडोर द ग्लोबल फॉरेस्ट प्रिंसिपल, इसमें इंडोर किया ग्लोबल फॉरेस्ट प्रिंसिपल को एंड एडप्टेड द एजेंडा 21। एजेंडा 21 में 21 एजेंडा सेट करना है पूरे ग्लोब के लिए, पूरे यूनिवर्स के लिए, पूरे अर्थ के लिए, इवन अलग अलग कंट्री को भी अपना लोकल नीड को देखते हुए, अपना कंट्री लेवल का नीड को देखते हुए 21 एजेंडा सेट करना है कि अपना कंट्री का वो डेवलपमेंट कैसे करें और फ्यूचर का भी ध्यान दें। इवन स्टेट को भी यही देखना है कि अपना लोकल रीजन को देखते हुए 21 एजेंडा सेट करना है। इवन डिस्ट्रिक्ट को भी यही करना है, इवन टाउन्स के भी करना, विलेज को भी करना, हर एक घर को भी यही करना है और प्रत्येक इंडिविजुअल को भी यही करना है। आप जैसे आप 10 में हैं तो आपके भी यही करना है कि 21 एजेंडा बनाइए, किस तरह से आपका मार्क अच्छा हो, क्या हो, किधर ध्यान देना है, किधर ध्यान नहीं देना है, सब कुछ देखते हुए 21 एजेंडा बनाइए और अपना डेवलपमेंट कीजिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा, आपका भी डेवलपमेंट होगा, आपके जनरेशन का भी डेवलपमेंट होगा। ओके, एडप्टेड 21 एजेंडा फॉर अचीविंग द सस्टेनेबल डेवलपमेंट इन दी 21st सेंचुरी। 21st सेंचुरी के लिए 21 एजेंडा। ओके, अब देखिए 21st एजेंडा में जो हम बोले वो बात है कि नहीं है। इट इज़ द डिक्लेरेशन साइंड बाई वर्ल्ड लीडर इन 1992 एट यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट UNCED। ओके, वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ UNCED? यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट विच टुक प्लेस एट रियो डी जनेरियो इन ब्राजील। एट इट एम्स एट अचीविंग ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इट इज एन एजेंडा टू कॉम्बेट इन्वायरमेंटल डैमेज। इन्वायरमेंटल डैमेज को ठीक ठाक करने के लिए एजेंडा बनाया गया। प्रॉपर्टी का जो लॉस हो रहा था उसको ठीक ठाक करने के लिए एजेंडा बनाया गया। डिजीज का जो स्प्रेड हो रहा था, जैसे अभी पेंडेमिक स्प्रेड हुआ, उसको कम करने के लिए एजेंडा बनाया गया थ्रू ग्लोबल कोऑपरेशन ऑन कॉमन इंटरेस्ट। कॉमन इंटरेस्ट मैंने सभी लोगों का पक्ष में, सभी लोगों का हित में होना चाहिए। ओके, म्यूचुअल नीड और एक दूसरे से टेक्नोलॉजी आइडियाज मेडिसिन सबका ट्रांसफ़र करते हुए एंड शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी और किसी भी चीज गलती का रिस्पॉन्सिबिलिटी या किसी भी इन्वेंशन का लिए भी हम लोग को रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करने करते हुए गलती हुआ तो उसको वर्ल्ड के सामने मानना, उसको ठीक करना, या फिर कुछ हम लोग नया बनाए तो वर्ल्ड को अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हुए उसको देना है। जैसे अभी COVID-19 का जो वैक्सीन है इंडिया कैसे दे रहा है वर्ल्ड को। ओके, वन मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ एजेंडा 21 दैट एवरी लोकल गवर्नमेंट शुड ड्रॉ ऑन लोकल एजेंडा 21। लोकल गवर्नमेंट भी अपना एजेंडा 21 बना सकता है, नॉट ओनली लोकल गवर्नमेंट, अभी हम बोले कि फैमिली भी बना सकते हैं, इवन इंडिविजुअल भी बना सकता है। ओके, द क्लास इज ओवर, थैंक यू स्टूडेंट, हैव अ नाइस डे।